क्या तुमने कभी सोचा है कि एक छोटी सी चिड़िया जिसके पंख इतने छोटे हों कि वो ज्यादा ऊंचा उड़ भी न सके, एक अजगर से बड़ा एक ड्रैगन को हरा सके? न तलवार से, न जादू से, न किसी सेना से, बस एक गाने से। एक ऐसे गाने से जो जिंदगी का सबसे पुराना राज है, जिसे सुनते ही दुनिया की सबसे बड़ी आग बुझ जाती है। यह कहानी है चिरू की, एक छोटी भूरी चिड़िया जिसे पूरे जंगल ने नकार दिया था, जिसे कहा गया था तुम कुछ नहीं हो, जिसकी आवाज को कहा गया था बेकार है। लेकिन उसी आवाज ने एक दिन पूरी दुनिया को बचाया। जंगल का नाम था नीलवन, एक विशाल हरा भरा जंगल जहां हजारों जानवर रहते थे, पक्षी, हिरण, भालू, बंदर, सब अपनी अपनी दुनिया में। और इस जंगल में एक परंपरा थी। हर साल जीवन गीत, एक खास गाना गाया जाता था। वो गाना जंगल को जिंदा रखता था, पेड़ों को, नदियों को, हर जीव को। लेकिन यह गाना हर कोई नहीं गा सकता था। इसे गाने के लिए आवाज में सच्चाई होनी चाहिए, दर्द होना चाहिए, और सबसे जरूरी उस गाने को दिल से गाना होना चाहिए। पिछले 100 साल से ये गाना नीलकंठ पक्षी गाता था, एक बड़ा नीला खूबसूरत पक्षी जिसकी आवाज पूरे जंगल में गूंजती थी। लेकिन इस साल नीलकंठ बीमार हो गया, उसकी आवाज चली गई और जंगल डर गया, क्योंकि अगर जीवन गीत नहीं गाया तो जंगल धीरे धीरे मरने लगेगा। और उसी मौके का एक ड्रैगन इंतजार कर रहा था। उसका नाम था दाहक, एक विशाल काला ड्रैगन जो पहाड़ों के पीछे रहता था। दाहक ने सदियों से नीलवन को जलाना चाहा था, लेकिन जब तक जीवन गीत गाया जाता था, एक अदृश्य ढाल जंगल की रक्षा करती थी, और अब वो ढाल टूटने वाली थी। दाहक ने खबर सुनी और वो उड़ चला नीलवन की तरफ। इसी जंगल के एक छोटे से कोने में एक पुराने पेड़ की खोखल में रहती थी चिरू, एक छोटी भूरी चिड़िया, इतनी छोटी कि उसे देखना भी मुश्किल था। उसके पंख साधारण, उसका रंग साधारण, लेकिन उसकी आवाज कुछ अलग थी। जब वो गाती थी तो एक अजीब सी शांति आती थी। फूल खिलते थे, पानी शांत होता था, हवा ठहर जाती थी जैसे सुन रही हो। लेकिन जंगल के बड़े पक्षियों ने कभी उसे नहीं माना। तुम छोटी हो, तुम्हारी आवाज कमजोर है, जीवन गीत तुम्हारे बस का नहीं। चिरू ने कभी जवाब नहीं दिया, वो बस गाती रही अपने पेड़ पर अकेले। जब नीलकंठ बीमार पड़ा, जंगल की सभा हुई। बड़े बड़े पक्षी, मोर, गरुड़, तोता, सब इकट्ठे हुए। हर किसी ने कोशिश की जीवन गीत गाने की। मोर ने गाया, आवाज तो तेज थी लेकिन गाने में कुछ नहीं था, वो खाली था। गरुड़ ने गाया, शक्तिशाली लेकिन रूखा, ठंडा। तोते ने गाया, नकल करने की कोशिश की, लेकिन नकल कभी असली नहीं होती। जंगल नहीं जागा, पेड़ नहीं हिले, नदी नहीं बोली, और दाहक करीब आ रहा था। उसकी सांसों से पहाड़ों पर बर्फ पिघल रही थी, उसके पंखों की हवा से दूर के जंगल कांप रहे थे। सबके अंदर एक डर था, जीवन गीत कोई नहीं गा सका। चिरू उस सभा में एक कोने में बैठी थी। उसने देखा सबको, और उसके अंदर एक आवाज उठी, मैं गाऊंगी। सबने उसे देखा, एक पल की चुप्पी और फिर हंसी। तुम तो इतनी छोटी हो कि दाहक तुम्हें देखेगा भी नहीं। तुम्हारी आवाज जंगल को जगाने के लिए काफी नहीं। यह मजाक का वक्त नहीं है। चिरू ने किसी की बात नहीं सुनी। उसने नीलकंठ को देखा जो एक पत्थर पर बैठा था, बीमार, आंखें बंद। चिरू उसके पास गई। नीलकंठ जी, जीवन गीत मुझे सिखाओ। नीलकंठ ने आंखें खोली। उसने चिरू को देखा, एक छोटी सी भूरी चिड़िया, और उसकी आंखों में कुछ दिखा, कुछ जो बाकी किसी की आंखों में नहीं था, सच्चाई। चिरू, यह गाना बहुत पुराना है। इसे गाने के लिए तुम्हें खुद को पूरी तरह इसमें डालना होगा। कोई डर नहीं, कोई दिखावा नहीं, बस सच। मुझे पता है। नीलकंठ ने एक लंबी सांस ली और उसने बहुत धीरे, बहुत धीमे चिरू को वो गाना सिखाया। हर स्वर, हर पड़ाव, हर वो पल जहां आवाज दिल से निकलती है। चिरू ने सुना और उसने महसूस किया यह गाना उसके अंदर पहले से था, बस उसे पता नहीं था। और तभी आसमान काला हो गया। दाहक आ गया था, एक विशाल काला साया जो आसमान को ढक रहा था।
उसकी आंखें नारंगी आग जलती हुई। उसके पंख इतने बड़े कि उनकी हवा से पेड़ उखड़ने लगे। जंगल में भगदड़ मच गई। जानवर भागे, पक्षी उड़े। भागो, दाहक आया। लेकिन चिरू नहीं भागी। वो उस पत्थर पर खड़ी रही जहां नीलकंठ था। दाहक ने नीचे देखा और चिरू को देखा। वो हंसा, एक भयानक हंसी जिससे जमीन हिली। एक छोटी चिड़िया मेरे सामने, तुम मुझे रोकोगी? चिरू कांप रही थी अंदर से। उसके छोटे से दिल में डर था, भारी डर। लेकिन उसने पंख फैलाए और गाना शुरू किया। पहले स्वर में एक कांपन था, डर की कांपन। दाहक ने फिर हंसा। यही है तुम्हारा जीवन गीत? यह तो एक चूजे की छी छी है। और उसने आग की एक लपट छोड़ी जमीन पर पास ही। चिरू पीछे हटी लेकिन नहीं रुकी। उसने आंखें बंद की और उसने सोचा अपने जीवन के हर पल को। वो पल जब वो पहली बार गाई थी अकेले। वो पल जब बारिश में भीगते हुए उसने एक गाना गाया था, सिर्फ इसलिए क्योंकि गाना अच्छा लगता था। वो पल जब एक छोटे से फूल ने उसका गाना सुनकर खिलने का फैसला किया था। और वो सब जंगल जो उसका घर था, वो पेड़, वो नदी, वो हवा, वो सब जो दाहक जलाना चाहता था। और उस सोच के साथ आवाज बदल गई। दूसरा स्वर साफ था, मजबूत, जैसे किसी ने एक तार छेड़ दिया हो। दाहक ने झपका। उसकी आंखों में एक पल के लिए कुछ बदला। उसने फिर आग फेंकी, बड़ी। पेड़ जलने लगे, धुआं उठा, गर्मी तेज हो गई। चिरू के पंख झुलस गए। किनारों पर दर्द था लेकिन वो नहीं रुकी। तीसरा स्वर और गहरा, जैसे जमीन की गहराई से कोई जाग रहा हो। और तब कुछ अजीब हुआ। जंगल हिला, पेड़ों के पत्ते हिले एक साथ, जैसे वो सुन रहे हों। नदी जो डर से शांत हो गई थी फिर बहने लगी। एक फूल जो आग के पास था वो नहीं जला, वो और खिल गया। दाहक ने देखा और पहली बार उसके अंदर एक हलचल हुई। वो हलचल जिसे वो सदियों से नहीं जानता था, क्योंकि दाहक बहुत पुराना था, उससे भी पुराना जब जंगल था। और उसे बहुत पहले एक बात याद थी, जब यह जंगल नहीं था, जब जमीन सूनी थी। और तब एक गाने ने पहला पेड़ उगाया था, पहला फूल खिलाया था, पहली नदी बहाई थी। वो गाना यही था, जीवन गीत। और दाहक उस गाने को जानता था। सैकड़ों साल पहले उसने वो गाना सुना था और उसे अच्छा लगा था। लेकिन फिर न जाने क्यों वो भूल गया था। गुस्सा आ गया था, आग आ गई थी। चिरू गा रही थी। चौथा स्वर, पांचवा। हर स्वर के साथ जंगल और जाग रहा था और दाहक हर स्वर के साथ और रुक रहा था। उसकी आग कम हो रही थी। उसकी आंखें नारंगी से धीरे धीरे पीली हो रही थीं। वो कांपा। रुको चिरू। रुकी नहीं, रुको। लेकिन आवाज अब पहले जैसी नहीं थी। अब उसमें रोना था। दाहक एक विशाल ड्रैगन जो आग से भरा था। उसकी आंखों में आंसू थे, आग के आंसू। तुमने ये गाना मुझे याद दिलाया। चिरू ने आंखें खोली। दाहक उसके सामने था, झुका हुआ, इतना बड़ा और फिर भी झुका। मुझे याद है जब यह जंगल नहीं था, जब जमीन खाली थी और यह गाना पहली बार गाया गया था। मैं भी वहां था और मैंने उसे सुना था। दाहक की आवाज भारी थी। लेकिन फिर इंसानों ने मेरी जगह छीन ली, मेरे पहाड़ जला दिए, मेरे बच्चों को मारा और मैं भूल गया था कि पहले मैं भी इस जंगल का हिस्सा था। चिरू ने उसे देखा, उस विशाल काले ड्रैगन को, और उसने देखा अंदर एक दर्द था, बहुत पुराना दर्द। तुम अकेले हो, दाहक ने जवाब नहीं दिया, लेकिन उसकी आंखें बोली। चिरू ने एक बार और गाया, लेकिन इस बार उसने दाहक के लिए गाया, उस दर्द के लिए, उस अकेलेपन के लिए, उस याद के लिए जो खो गई थी। और दाहक, वो विशाल ड्रैगन, धीरे धीरे जमीन पर बैठ गया। उसकी आग बुझ गई, उसके पंख मुड़ गए और वो पहली बार शांत था। जंगल पूरी तरह जाग गया। पेड़ लहराए, नदी गाने लगी, फूल हर तरफ खिले और जो जानवर भागे थे वो एक एक करके वापस आए। उन्होंने देखा दाहक शांत बैठा था और चिरू उसके पास एक छोटी सी भूरी चिड़िया, नीलकंठ, उड़कर पास आया। चिरू, तुमने किया? नहीं, चिरू ने दाहक को देखा। उसने किया, उसने सुना।
दाहक ने पहली बार एक आवाज निकाली, एक गहरी धीमी आवाज। वो गुनगुना रहा था उस गाने को जो उसे सैकड़ों साल बाद याद आया था, और उस गुनगुनाहट में एक जंगल पूरी तरह जिंदा हो गया। बाद में जब सब शांत हो गया, एक बूढ़े उल्लू ने, जो सबसे बुजुर्ग था, चिरू से पूछा, चिरू, तुम डरी थी? हाँ। तो गाती क्यों रही? चिरू ने सोचा और फिर बोली, क्योंकि गाना मुझसे बड़ा था, डर मुझसे बड़ा था, लेकिन गाना डर से भी बड़ा था। उल्लू ने सिर हिलाया। यही जीवन गीत है। उस दिन से नीलवन में एक बात बदल गई। जीवन गीत अब सिर्फ बड़े खूबसूरत पक्षियों का नहीं था, वो किसी का भी हो सकता था जो सच्चाई से गाए। और दाहक वो पहाड़ों पर वापस गया, लेकिन अब जब रात को पहाड़ों से एक गहरी गुनगुनाहट आती थी, जंगल के जानवर डरते नहीं थे। वो जानते थे दाहक गा रहा है, अकेला नहीं है। और चिरू, वो अपने पुराने पेड़ पर वापस गई, उसी खोखल में, और उसने गाया वही गाना रोज सुबह जब सूरज उगता था और पूरा जंगल सुनता था। दोस्तों, चिरू की कहानी सिर्फ एक एनिमे नहीं है, ये उस हर इंसान की कहानी है जिसे बताया गया, तुम छोटे हो, तुम्हारी आवाज कमजोर है, तुम कुछ नहीं कर सकते। याद रखो, सबसे बड़ी ताकत आवाज में नहीं होती, दिल में होती है। और जो दिल से निकलता है वो दुनिया की सबसे बड़ी आग भी बुझा सकता है। अपनी आवाज मत दबाओ, गाते रहो। अगर यह कहानी तुम्हारे दिल को छू गई तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तुम्हारा एक लाइक हमारे सपनों को जिंदा रखता है। मिलते हैं अगली कहानी में।